भारत को विदेशों में स्पाइस ऑफ इंडिया भी कहते हैं इस कारण दुनिया में सबसे ज्यादा भारतीय मसाले और खान पान की चीजें निर्यात होने से सरकार को बड़ी मात्रा में विदेशी मुद्रा प्राप्त होती है इसी के चलते षड्यंत्र रचा जा रहा है तथा भारतीय मसालों को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है प्रमुखता से हमारा रोष चाइना पर है यह इंटरनेशनल षड्यंत्र साजिश है ऐसा मुझे कहना पड़ रहा है यहाँ पे जैसे कि कि्पल दे रहा हूं सरसों का तेल हमारे यहाँ सैकड़ों से अनेक लोग इस्तेमाल करते हैं लेकिन कुछ देशों ने इसमें बीच में पाबंदी लगा दी तो उसका एक्सपोर्ट बंद हो गया तो ये जानबूझ कर इंटरनेशनल स्ट्रेटेजी के तौर पर यह किया जाता है अवश्य जानते हैं उसके संदर्भ में भी बताना चाहूंगा सिर्फ मसाले ही नहीं सब्जियां मछलियां डेयरी प्रोडक्ट इंडिया में जो बड़ी मात्रा में होते हैं जो एक्सपोर्ट होते हैं उस पर भी कुछ इसी प्रकार से बीच बीच में कुछ चलते रहता है ताकि हमारा एक्सपोर्ट कम हो इंडियन फूड स्नैक्स जैसा हमारे हल्दीराम सारी दुनिया में हैं तो कहीं ना कहीं इनको भी पीछे हटाने के लिए ऐसी कोशिशें की जाती है हम तो लोगों तो ने उसकी हमारे देश के अंदर में फसाई नाम के प्रोडक्ट संगठन है तो सारे फूड प्रोडक्ट जो है उसकी जांच करके ही मास्क किए जा रहे हैं नागपुर में भी और पूरे महाराष्ट्र में भी पूरा ड्रग्स डिपार्टमेंट है तो इस डिपार्टमेंट के माध्यम से सारी जो इंडस्ट्री वाले बैठे हुए हर प्रोडक्ट को उनको लेबोरेटरी से पास करके लाना होता है फिर पैकेजिंग में जाता है ये सारी कर रही है अभी अभी जो मसालों में मिलावट के बारे में बहुत गरल चैनल पर और न्यूज तो पेपर तो में प्रस्तुत किया गया है उसके बारे में हमने फसाई से बात की तो फसाई ने स्पष्ट शब्दों में कल कुछ वर्तमान में आया भी है स्पष्ट शब्दों में इन्होंने इसका इनकार किया है कि ये ऐसी कोई बात नहीं है ये षड्यंत्र के तौर तो पर हमारे देश का निर्यात हो कि इसकी कोशिश की जा रही है हम चाहते हैं कि जनमानस में हमारे इंडियन प्रोडक्ट्स के बारे में गलत धारणाएं ना जाए तो, तो आप लोग प्रिंट मीडिया के माध्यम से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से ये हमारी बात जो है हमारे स्पाइसिस के ग्रुप यहाँ जो बैठा हुआ है इनकी ओर तो से प्रस्तुत करें ऐसे मैं आपसे विनंती करता हूँ आपको जो भी सवाल हो अमेरिके मध्य और यूके मध्य कंट्रीज काम के लिए सिंगापुर हांगकांग अच्छा सिंगापुर हांगकांग पर्टिकुलर बैच कारण की प्रोडक्शन होता हो को प्रोडक्शन होता बैच नंबर लिखा जाते हैं शंबर किलो माल जो तैयार गए शंबर किलो माला तो पांच कि एक बैच मिला

नहीं फसाई ने हमारी कंप्लेट तो करने के बाद जैसा भी तो आ चुका है तो ने इमीडिएट एक्शन लेके खुद ही और कल के ने का इसको क्लियर भी फसाने इसको केल कर करते थे लेकिन हम इसलिए बैठे जनमानस में यह चीज जानी चाहिए देखिए इंटरनेशनल ट्रेड है हमारे पीछे पढ़ा हमारा प्रोडक्ट ज्यादा बिके अब किसी न किसी के बदलाई में होगी तो वो आगे बढ़ेगा ये स्ट्रैटेजी है के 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 तौर पर इंडिया के बहुत चीजों बारे में लो बार करते हैं और हमारे भी अभी नहीं बोलना चाहिए हमारे भी बाहर की कंपनी आगे भी प्रोडक्ट बेचती है तो बीच पीछे हमारे यहाँ भी तो, तो गणपति को कर दिया जाता है बाद में फिर वो क्लियर हो जाता है फिर मार्केट में जैसा डेली मेरे बीच में रहता है तो ये स्ट्रैटेजी है मार्केट के कुछ लोगों की करें। करे आपको इंडिया स्पाइस ऑफ इंडिया करके वर्ल्ड में फेमस है और बड़ी मात्रा में एक्सपोर्ट इंडिया से ही होता है तो हमें कहीं पर भी ब्रेक लगे वो इस वजह से कुछ यंत्रा चाइना की जानबूझ के ऐसे में करती है

भारतीय मसल्डना बदनाम करना चेष्यंत्र है सदे चाइना द्वारे हांगकांगम भारतीय मसले उत्कृष्ट दर्जा कि मिलावटी है अर्ण भारत में दुष्परिणाम जो है सर्व मसल होता नागपुर विदर्भ प्रमुख मसले वाले ये उपस्थित है सुरुची मसले वारमारे मसा कोटे मसा सावजी मसले ये सर्व मसले वाले आम ये यादव आलो मैदाश मसले तो यठिका आमी क्लॅरिटी करू शकते कारण की भारतामध्ये फसाई नावाची एक संस्था आहे गव्हर्मेंटची ते सर्व प्रॉडक्ट खाद्यपदार्थ जे आहे ते पास केल्याशिवाय कोणतेही पॅकिंगमध्ये जात नाही विदर्भामध्ये नागपूरमध्ये सुद्धा आपली महाराष्ट्र गव्हर्नमेंटची एक संस्था आहे फूड अँड सेफ्टी डिपार्टमेंट तिथेसुद्धा आमचे प्रत्येक बॅचं जे प्रॉडक्ट आहे ते पास होऊनच मार्केटमध्ये जातात तर लोकांमध्ये संभ्रम होऊ नये मसाल्यामध्ये अशी कोणतीही मिलावट आहे झाली नाही आहे हे सांगण्याकरता मी या ठिकाणी दक्षित झालेलो प्रामुख्याने विदेशामध्ये भारत स्पाइस ऑफ इंडिया भारताला म्हणतात भारताचे मसाले जगामध्ये सर्वात जास्त एक्सपोर्ट होतात तो त्या तो व खाद्यपदार्थसुद्धा एक्सपोर्ट मोठ्या प्रमाणात होतात तर ते कुठेतरी कमी व्हावे भारताला फॉरेन करन्सी ज्या ज्याच्यावर सर्वात जास्त मिळते त्याच्यावर जा परिणाम व्हावा म्हणून काही काही हे षडयंत्र घेत आलेलं आहे असं काहीच नाही आहे सर्व ब्रँडेड मसाले जे आहेत ते पासूनच मार्केटमध्ये येतात व हे तुम्ही समाज माध्यमापर्यंत पोहोचावे अशी माहिती मला ज्ञान एव्हरेज नकाशक एव्हरेस्ट पर्टिक्युलर पर्टिक्युलर सर्व हा त्यामध्ये दोन प्रॉडक्ट त्यांनी पर्टिक्युलर बॅच नंबर जो असतो त्या बॅच नंबर वरून बाहेरून त्यांनी म्हटलं की यामध्ये अमुक अमुक मिलावट आहे पण आपल्या त्या आपल्या देशातली प्रमुख कंपनी फसाई आहे त्यांनी त्याचं इन्व्हेस्टिगेशन केल्यावर असं काहीच आढळलेलं नाही कालच्या पेपरमध्ये सर्व क्लिअर आलेलं आहे